गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अप टू लास्ट क्लास वी हैव डिस्कस्ड डिफरेंट पार्ट ऑफ द प्लांट्स एंड वी हैव सीन दैट अ प्लांट हैविंग थ्री पार्ट्स, रूट, स्टेम एंड लीव्स. रूट्स एब्जॉर्ब द वॉटर फ्रॉम द सॉइल एंड ट्रांसफर टू स्टेम, स्टेम फ्रॉम रूट टू डिफरेंट पार्ट ऑफ द प्लांट कैरीज दीज मिनरल्स, वॉटर एंड द फूड विच इज प्रिपेयर्ड बाय द लीव्स, इट ट्रांसपोर्ट टू डिफरेंट पार्ट ऑफ द प्लांट. गॉट इट? नाउ वी हैव सीन वन अनदर पॉइंट डेट देर आर सम ट्यूब लाइक सिस्टम प्रेजेंट इन द from the roots to the leaves which pass roots like this. You can imagine from these roots there is a tube like structure and these tubes passes from root to the leaves like this. These are the leaves. Now, in this way, we have seen that the different part of the plant. Now, today we will discuss leaves. Got it? So, look, try to understand the concept of leaves. At first, to discuss the leaves, we take a leaf from a plant. Suppose this is the leaf. In this leaf, this is the petiole. This is the part of leaf known as petiole. And this is broad part of the leaf, broad part of the leaf. And this broad part of the leaf is called as leaf blade. This broad part of the leaf is called as leaf blade. Leaf blade, or you can say leaf lamina. This is the leaf blade or leaf lamina. This is leaf blade or leaf lamina. Got it? When we discuss the leaf in detail, we see some like this. These are the veins. Like this, you are looking here, this one. So in this way, these are the veins. There are a number of veins are present over here. These veins, this is the central vein or main vein. This is known as midrib. This is known as midrib or main vein. Main vein. This is known as midrib or main vein. Along with the main veins, there are several, a number of small branches are there. Like this. These veins make a network. The arrangement of the veins like this. This is known as this vein. Arrangement of the veins is known as venation. This is known as leaf venation. We will discuss in higher classes. The arrangement of the veins in a leaf known as leaf venation. Got it? Now, we have learnt that a leaf having number one, petiole, leaf lamina, midrib
एंड वेन्स, दीज आर दी मेन वेन और साइड वेन्स. मेन वेन और दीज आर नोन एज साइड वेन्स. यू कैन से साइड वेन्स, मेन वेन एंड साइड वेन्स. पेटियोल, लैमिना, मेन वेन एंड दीज आर साइड वेन्स. इन दिस वे दीज आर दी डिफरेंट पार्ट ऑफ दी लीफ. डू यू नो विच कलर ऑफ द लीफ, विच कलर अ लीफ हैव? अ लीफ हैज ग्रीन कलर. अ लीफ हैज ग्रीन कलर. वाई लीफ ओनली ग्रीन इन कलर? वाई लीफ ग्रीन इन कलर? वाई इट डजंट हैविंग ब्लैक कलर, येलो कलर, रेड कलर? Why it does not have any other color? Only why it has the green color. The green color of leaf is due to a pigment, and this pigment, जो बच्चों जो color होता है ना, इसको हम कहते हैं यहाँ पर pigment, dye. तो this is a pigment. A pigment is present, green colored pigment. Due to presence of a green colored pigment, this pigment is known as chlorophyll. This pigment is known as chlorophyll. Due to presence of chlorophyll pigment, the color of a leaf is green. Due to presence of green colored chlorophyll, the color of leaf is green. Do you know which color of your blood have? Yes, your blood color? Yes, it is red. Our blood is red in color. Why? Due to presence of a red colored pigment, and this is the hemoglobin. Due to presence of hemoglobin, our blood having which kind of color? Due to presence of hemoglobin, our blood is red in color. Our blood is red in color. Due to presence of red colored pigment, hemoglobin. Just like to the hemoglobin. In plants, which kind of color? Green color. And this green color? Chlorophyll. Got it? Now, try to understand what is the main function of leaf. So, look here. बच्चों, जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स अपना फूड प्रिपेयर करते हैं. प्लांट्स हैव एबिलिटी टू प्रिपेयर देयर ओन फूड. अपना खुद का फूड बनाने की इनकी एक एबिलिटी होती है. एंड दिस एबिलिटी, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज फोटोसिंथेसिस. This ability or process is called as photosynthesis. What is the photosynthesis? Try to understand. In the process of photosynthesis, plants take in carbon dioxide, water, carbon dioxide. क्या कहते हैं इसको? Carbon dioxide. Plants take in carbon dioxide, water. In the presence of sunlight and chlorophyll. In the presence of sunlight and chlorophyll. The plants produce
plant produce starch. The plant produce glucose. This glucose, this is the formula of glucose. And this glucose is stored in the form of starch. This glucose is stored in the form of starch. स्टार्च की फॉर्म में जाकर के ये स्टोर हो जाता है। तो बच्चों हम लोग यहां पर इस प्रोसेस को कैसे डिफाइन करेंगे? दिस इज द केमिकल रिएक्शन ऑफ द फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस की ये रिएक्शन है। दिस इज वॉटर, वॉटर का फॉर्मूला H2O। बच्चों H कैपिटल रहेगा, 2 ऑक्सीजन अगेन कैपिटल रहेगा। तो बच्चों यहां पर हम लोग ये बात समझ में आ गई। तो प्रोसेस फोटोसिंथेसिस को कैसे डिफाइन करेंगे? तो यहां लिख देते हैं द प्रोसेस बाय विच green plants prepare their food, the process by which green plants prepare their food by using carbon dioxide, by using carbon dioxide and water, by using carbon dioxide and water in the presence of sunlight and chlorophyll. Got it? दोबारा सुने। The process of by which green plants prepare their own food by using carbon dioxide and water, in the presence of sunlight and chlorophyll. This process is called as photosynthesis. बच्चों ड्यू ड्यूरिंग दिस फोटोसिंथेसिस विच गेस प्लांट्स रिलीज ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। दिस इज दी ऑक्सीजन। देखो तो बात समझ में आई या नहीं? द प्रोसेस बाय विच ग्रीन प्लांट्स प्रिपेयर देयर ओन फूड बाय यूजिंग कार्बन डाइऑक्साइड एंड वॉटर इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट एंड क्लोरोफिल। दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज फोटोसिंथेसिस। एंड इन दिस प्रोसेस प्लांट्स रिलीज ऑक्सीजन। बच्चों हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं ड्यूरिंग ब्रीदिंग, ड्यूरिंग रेस्पिरेशन और रिलीज कार्बन डाइऑक्साइड। वी टेक इन ऑक्सीजन एंड रिलीज कार्बन डाइऑक्साइड। प्लांट्स टेक इन कार्बन डाइऑक्साइड एंड रिलीज ऑक्सीजन। बच्चों उल्टा चल रहा है। हमने ऑक्सीजन लिया, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा। प्लांट्स टेक इन कार्बन डाइऑक्साइड एंड रिलीज ऑक्सीजन ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस। तो बच्चों इन दिस वे देयर इज अ नेचुरल बैलेंस इन द कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन। There is a natural balance between the carbon dioxide and oxygen. बात समझ में आ गई। One more point, try to understand how the plants are able to take in carbon dioxide and release out oxygen. ये oxygen को कैसे बाहर निकालेंगे, कैसे carbon dioxide को अंदर लेंगे, कैसे होगा ये सब process? तो देखें बच्चों, दिस इज दी लीफ ऑफ अ प्लांट। एक प्लांट की लीफ है। अब इस लीफ में बहुत छोटे छोटे पोर्स होते हैं। देर आर अ नंबर ऑफ टाइनी पोर्स आर देयर।
इस लीव्स पर बहुत सारे छोटे छोटे पोर्स होते हैं एंड दीज पोर्स आर नोन एज स्टोमेटा. दीज पोर्स आर नोन एज स्टोमेटा. क्या करते बच्चों इनको हम लोग स्टोमेटा. दीज पोर्स आर कॉल्ड एज स्टोमेटा. अब ये स्टोमेटा ये जैसे लीव. अब यहां पर एक तो है ऊपर एक है नीचे. लीफ हैविंग टू सर्फेसेस. अ लीफ हैज टू सर्फेसेस अपर सर्फेस लोअर सर्फेस. तो बच्चों ये जो टाइनी पोर्स होते हैं स्टोमेटा क्या है. देयर आर अ नंबर ऑफ टाइनी पोर्स. देयर आर अ नंबर ऑफ टाइनी पोर्स present on leaves. Tiny pores present on leaves which are called as stomata. समझ में आ गया stomata क्या होता है. बच्चों stomata जो छोटे छोटे छेद हैं इन छेद जैसे हमारी स्किन होती है हमारी स्किन में बहुत सारे पोर्स होते हैं ना. थ्रू दीज पोर्स जब लोग धूप में जाए खड़े हुए तो क्या क्या निकलता है. पसीना निकलता है. पसीने पसीने हो गए तो दी पोर्स रिलीज स्वेट. हम लोग पसीना बाहर निकलता है हमारी बॉडी से. वैसे यहां पर भी स्टोमेटा में बहुत छोटे स्टोमेटा आर दी स्मॉल पोर्स प्रेजेंट ऑन दी सरफेस ऑफ दी लीव्स. ये बात अलग है. ऊपर वाली सरफेस पर स्टोमेटा कम होते हैं. ज्यादा कहां होते हैं लोअर सरफेस पर. एट अपर सरफेस नंबर ऑफ स्टोमेटा आर लेस देन दी लोअर सरफेस. क्यों. ताकि टू कंजर्व दी वॉटर. ताकि पानी को ये कंजर्व कर सके. टू स्टोर दी वॉटर. टू प्रिवेंट दी लॉस ऑफ वॉटर फ्रॉम दी लीव्स. अगर धूप होगी बहुत ज्यादा पानी हमारी बॉडी से पानी निकल जाता ना तो लीव बेचारे प्लांट्स तो बाहर रहते हैं हम लोग तो अंदर घुस जाएंगे घर में पंखा चला लेंगे कूलर चला लेंगे प्लांट्स क्या करेंगे. तो बच्चों दी स्टोमेटा आर प्रेजेंट हायर नंबर ऑन दी लोअर सरफेस. लोअर नंबर ऑफ द स्टोमेटा एट अपर सरफेस टू सेव वाटर. होगी बात समझ में क्लियर. तो स्टोमेटा के थ्रू ये स्टोमेटा है और इन स्टोमेटा के थ्रू ये बाहर से क्या करेंगे बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड क्या रिलीज कर देंगे ऑक्सीजन. ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस दे टेकन इन कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज आउट ऑक्सीजन. बच्चों क्या प्लांट्स रेस्पिरेशन नहीं करते. क्या हम ही रेस्पिरेशन करते. यस प्लांट्स ऑल्सो डू रेस्पिरेशन. प्लांट्स ऑल्सो डू रेस्पिरेशन. दिन में भी करते हैं रात में भी करते हैं. फिर तो हम कहते हैं प्लांट्स क्या ऑक्सीजन नहीं लेते. प्लांट्स डू नॉट रिक्वायर ऑक्सीजन. यस प्लांट्स ऑल्सो रिक्वायर ऑक्सीजन ड्यूरिंग रेस्पिरेशन. बच्चों दिन में फोटोसिंथेसिस होता है तो रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन इतनी सारी रिलीज होती है जबकि अपने यूज से ज्यादा ऑक्सीजन वो रिलीज कर देते हैं तो ये बाहर चली जाती है. रात के टाइम पर हम लोग कहते हैं वी शुड नॉट स्लीप अंडर द ट्री. व्हाई वाई वी शुड नॉट स्लीप अंडर द ट्री. बिकॉज ड्यूरिंग नाइट देर इज नो फोटोसिंथेसिस. देर इज नो सनलाइट नो फोटोसिंथेसिस. नो फोटोसिंथेसिस प्लांट ऑल्सो रिलीज कार्बन डाइऑक्साइड टेकन इन ऑक्सीजन. हम भी टेकन इन ऑक्सीजन रिलीज कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड बहुत सारा हो गया. तो टू टेक फ्रेश एयर वी शुड नॉट गो इन द गार्डन ड्यूरिंग नाइट. बच्चों जो ये प्लांट्स फूड जो इन्होंने बना लिया दिस फूड इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च. प्लांट्स स्टोर्ड इन फूड इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च. अब ये स्टार्च अब ये फूड कुछ तो जितना जरूरत है खुद यूज कर लेंगे.
अब जो एक्स्ट्रा फूड है, एक्सेस ऑफ फूड स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ स्टार्च, स्टार्च की फॉर्म में फूड स्टोर हो गए। अब ये फूड स्टोर कहां होता है बच्चों? जो इनका प्लांट्स का स्टोर्ड फूड है इसी को हम लोग खाते हैं। दिस स्टोर्ड फूड इज यूटिलाइज्ड बाय द एनिमल्स, दिस स्टोर्ड फूड इज यूटिलाइज्ड बाय अस और एनिमल्स, हम भी यूज करेंगे और अदर एनिमल्स भी यूज करेंगे। तो फूड स्टार्च एंड दिस स्टोर्ड फूड अकर इन वेरियस पार्ट्स में जाकर के स्टोर हो जाता है। कभी तो कुछ प्लांट्स की हम क्या खाते हैं, लीव्स खाते हैं, लीव्स स्टोर्ड फूड किस किस खाते हैं बताओ तो, स्पिनेच, फेनुग्रीक, फेनुग्रीक मेथी, स्पिनेच, फेनुग्रीक, सेलेड, राइट सेलेड। नाउ कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जिनके हम लोग स्टेम खाते हैं, स्टेम जहां पर ये फूड स्टोर हो गया, जैसे पटेटो, जिंजर, पटेटो, जिंजर, अदरक, टर्मरिक, सो दीज आर दी स्टेम, टर्मरिक। बच्चों कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके हम लोग दी प्लांट सम ऑफ इन सम ऑफ दी प्लांट फूड स्टोर्ड इन दी फॉर्म ऑफ रूट्स, तो जिनकी रूट्स को भी हम खाते हैं। रूट्स किसी खाते हैं? यस, कैन एनीबॉडी टेल मी, रेडिश, कैरट, सो दीज आर दी कॉमन एग्जांपल्स ऑफ दी स्टोर्ड फूड।